ये अभी ये अभी 70 केजी तक पहुंच चुका है ये कांटा। और ये लाला हैं, ये लाला हैं टाल ओनर, ये मेजरमेंट कर रहे हैं। और ये कज़न है मेरे, ये लकड़ियाँ फेंकते जा रहे हैं। तो लाला से भी सेटलमेंट होगी हमारी, तो लाला ने कोई डिस्काउंट दे दिया हमें। लाला ने कहा है कि भाई 650 है तो आप लोग लोगे। लाला कितना? 550। हाँ 550। लाला ने हमें 550 में डन कर दिया। लाला वीडियो के चक्कर में नहीं, पक्का